Hello everyone, my name is Akash Borse. I represent Faber Infinite, and today I welcome all of you once again to this Infinite interview series by Faber Infinite. And today I am highly, highly delighted to have with us Sri N.K. Chaudhary sir, who is, he himself is a legend, and today I am highly, highly privileged and honored to talk to such a legend. And it is my real, real pleasure to introduce him to you today. So he is an acclaimed social entrepreneur. He is founder of Jaipur Rugs, one of the largest manufacturers of hand knotted rugs. And he is often referred as Gandhi of the carpet industry. Thank you so much, sir, for accepting this invite and sparing the time today for us and our audience, sir. We are really privileged to have you, sir. Thank you, Akash. Thank you, Sarji. So, of course, we will have this discussion where we would want to understand more from you. So, usse pehle, I would want to go into further details of introducing sir. श्री एन के चौधरी जी जिन्होंने ये पूरा सफर ही स्टार्टेड विद टू लूम्स एंड नाइन आर्टिसंस इन 1978 सो इट्स अ लॉन्ग जर्नी व्हाट ही हैज डेल्ट विद फॉर पास्ट फोर डिकेड्स फॉर बिकमिंग ग्लोबल सोशल एंटरप्राइज व्हिच टुडे इज अक्रॉस 60 कंट्रीज प्रोवाइडिंग सस्टेनेबल लाइवलीहुड टू 40,000 आर्टिस्ट in 600 villages. So you can imagine the number what I am quoting here, reading here, out of which 80% of them are women. So that is something which is phenomenal, sir. We would want to congratulate you for such a phenomenal effort and movement that you have initiated. During the course, sir has won several awards, few of them being ENY Entrepreneur of the Year Award, CNBC TV18 Emerging India Award. He was presented with Social Impact Award by the President himself, President of India, Shri Pranab Mukherjee, who was the President then. Very recently, I'm very glad to share, very recently he has been acclaimed, as in he has been recognized by Thinkers 50 as one of the leader, prominent leaders. And next, in the next couple of months, in November this year, he has been nominated to speak at the famous legendary Peter Drucker Forum at a global conference. He has been covered by several facets, several leading magazines like HBR as well. So today it is real pleasure for all of us, sir, at Faber Infinite, as well as our audience of this Infinite interview series, sir. Thank you so much for being present today. So today, as we have been talking about this philosophy of totality, inclusion, and not-for-profit or for-profit solutions that you have been delivering for the country. So that is something that brings me to the first point that we would want to learn from you, sir. So which is Jaipur Rug Foundation, which is the best example where you have been connecting poorest of the poor to the richest of the richest by enhancing capabilities at the grassroots. And all of this started in 1978, sir. So which is a very long, wonderful journey, sir. If you can help us and our audience understand more about it, sir, we would be privileged. देखिए मैंने आज के 43 साल पहले अपने करियर की शुरुआत ग्रेजुएशन करने के बाद में एक दुकान से की जो मेरे पिताजी चूरू शहर में चलाते थे ब्रांडेड शूज की दुकान थी बढ़िया लेकिन दुकान पे एज ए सेल्समैन मेरा मन नहीं लगता था और दुकान पे काम करते करते मुझे एक सरकारी बैंक में परमानेंट कैशियर की नौकरी मिली मैंने बैंक को धन्यवाद का पत्र लिखा कि आपने मुझे इस लायक समझा लेकिन मैंने नौकरी ज्वाइन नहीं की फिर मैंने सोचना शुरू किया कि मैं कौन हूं हूं एम आई ओके मेरा पेशन क्या है मेरी नेचुरल एबिलिटी कैपेबिलिटी क्या है तो मुझे समझ में आया मैं एक पीपल पर्सन हूं नेचर में समय गुजारना ज्यादा अच्छा लगता है
तो उस वक्त थोड़ी रिसर्च करने के बाद में ये पता चला कि इंडियन कारपेट की एक्सपोर्ट में बहुत बड़ी मांग थी। तो मैंने सोचा मैं इसी धंधे से शुरुआत करूं और मुझे ऐसे लोगों के साथ काम करने का मौका मिलेगा जिनको कोई नहीं पूछता, और अलग अलग गांव में अलग अलग मोहल्लों में जाने का मौका मिलेगा। तो यह सोच के मैंने अपने पिताजी से 5,000 रुपये का लोन लेकर दो लूमे खरीदी और एक पुरानी साइकिल खरीदी जिससे मैं बीवरों के घर पे जाता आता था। बढ़िया है सर, बढ़िया है सर। ये काफी हम्बल बैकग्राउंड से शुरुआत करी आपने, और आपने इतने सारे 40,000-50,000 लोगों को जोड़ा। काफी फिनोमिनल वंडरफुल जर्नी रहा है सर, कॉन्ग्रेचुलेशन वंस अगेन सर। इसमें इन ऑल ऑफ दिस हम जब बात कर रहे हैं, मैं जानता हूं कि ये सफर में आपके कुछ कोर प्रिंसिपल्स रहे हैं, जहां पे आप इक्वालिटी और रिस्पेक्ट की बात काफी दिल से लगा के काम करते हैं। तो राइट, बेस्ड ऑन दिस कॉन्सेप्ट एंड प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी एंड रिस्पेक्ट, यू हैव बीन बिल्डिंग अ नेटवर्क ऑफ 40,000 आर्टिस्ट्स एंड मेड जयपुर रग्स अ ग्लोबल ब्रांड। सर, इन ऑल ऑफ दिस सर, हाउ डू यू प्रैक्टिस एम्पथी एंड ट्रांसपेरेंसी एट ऑल लेवल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन? ये मैं इसलिए ये क्वेश्चन रख रहा हूँ आपसे क्योंकि हम काफी सारे अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस में जब काम करते हैं, सारे लेयर्स में ऑर्गेनाइजेशन में ये दोनों ही प्रैक्टिस करना काफी चैलेंजिंग हो जाता है, तो आप इसको कैसे करते हैं? देखिए, लव है, एम्पथी है, कंपेशन है, ये ऊपर से नहीं डाले जा सकते। बराबर है। और लव का जो साइंस है वो साइंस ये है कि लव आप अपने आप से कर सकते हैं। हाँ जी। और लव आप अपने काम से कर सकते हैं अपने। तो मेरा जो मंत्रा है वो है कि इफ यू लव योरसेल्फ एंड इफ यू लव व्हाट यू डू, इट स्टार्ट ओवरफ्लोइंग एंड रीचेस टू द अदर्स। बढ़िया है, वंडरफुल वंडरफुल। और जो 40,000 आर्टिजन का ये जो इतना बड़ा नेटवर्क बना, एक जो परिवार जैसा बना, उसमें यही था कि जब आप बाई हार्ट काम करते हैं तो आप अपने लोगों के साथ हार्ट टू हार्ट कनेक्शन होते हैं, और आपके बीच में उनके बीच में कोई दूरी दूरी नहीं होती। राइट सर। तो राइट, इसकी वजह से जैसे जैसे मतलब कारपेट की मांग बढ़ती चली गई, एक जयपुर का परिवार बढ़ता चला गया। बढ़िया है, बढ़िया है सर। ये हार्ट टू हार्ट जो कनेक्ट की आप बात कर रहे हैं, जो आज की तारीख में काफी सारे ऑर्गेनाइजेशंस कॉर्पोरेट्स में इम्प्लीमेंट करना, लागू करना काफी दिक्कत भरा होता है। हाँ जी, ये काफी बढ़िया उम्दा एग्जांपल है सर जो आपने सेट किया है। मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि इसको इंडस्ट्री में काफी सारे लोग इम्प्लीमेंट करना कोशिश करेंगे। सर, दैट ब्रिंग्स मी टू द नेक्स्ट पार्ट। मैं नेक्स्ट पॉइंट पे जाना चाहूंगा क्योंकि जब हम हार्ट टू हार्ट कनेक्ट की बात करते हैं, एक पहलू जो आता है जो अडेप्टिंग का आता है, लर्निंग का आता है, क्योंकि जब आपसे बात करते हैं या आप के बारे में सुनते हैं, वन थिंग दैट वी हैव बीन नोइंग कि भाई आप बाकी सारे एंटरप्रेन्योर्स को भी काफी एनकरेज करते हैं सीखने के लिए, अडेप्ट करने के लिए। जहां पे हम स्किल बिल्डिंग की बात करते हैं, लर्निंग न्यू थिंग्स की बात करते हैं, जिसमें मुझे पता है सर एक इनिशिएटिव आपका है जिसको आप बोलते हैं हायर स्कूल ऑफ अनलर्निंग। नाउ दिस इज समथिंग वेरी वेरी यूनिक एंड डिफरेंट, वेयर आज तक हम सब ने सुना है, वी हैव हर्ड अबाउट स्कूल ऑफ लर्निंग, नाउ व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट स्कूल ऑफ अनलर्निंग, हाउ डू यू डू दैट सर? ये क्या कॉन्सेप्ट है सर? देखिए, ये कॉन्सेप्ट कहां से आया उसके बारे में पहले बताना चाहूंगा। हाँ जी सर। कि जब मेरे 5 बच्चे अमेरिका में पढ़ रहे थे और जब वो पढ़ लिख कर इंडिया वापस आए, हाँ जी, तो बिजनेस स्टार्ट ग्रोइंग लाइक द वाइल्ड फायर। ओ वाओ। तो उस बिजनेस ग्रोथ को सस्टेन करने के लिए मैंने एजुकेटेड प्रोफेशनल्स रखे जो एक्सपीरियंस भी थे, फ्रेशर भी थे, बट एवरीबॉडी पुट मी अपसाइड डाउन। ओके। तो मैंने देखा कि व्हाट वेंट रॉन्ग, ऐसा ऐसा क्या हुआ जिससे वो लोग सही काम नहीं कर पाए।
तो मुझे समझ में आया कि पढ़ाई लिखाई के बाद एक आदमी में जो एक जानने का जो एक बहम आ जाता है, वो बहम ही मतलब उनकी सफलता नहीं होने का कारण बन जाता है। तो उस वक्त हमने हमारे सारे जो प्रोफेशनल थे उनको सिखाने के लिए एक इनिशिएटिव की शुरुआत की, उसका नाम दिया द हायर स्कूल ऑफ अनलर्निंग। हमने हमारे प्रोफेशनल्स को बोला कि हमारे जिन प्रोसेसेस पे काम कर रहे हैं लोग, वो भले बिना पढ़े लिखे हैं या कम पढ़े लिखे हैं, लेकिन दे अंडरस्टैंड देयर वर्क, तो आप उनसे सीखिए। और मैंने भी अपनी जिम्मेदारी उठाई कि मैं उनको काम सिखा पाऊं। ओके और उसी वक्त हमने एक नई फिलोसफी भी डेवलप की कि फाइंडिंग योर सेल्फ थ्रू लूजिंग योर सेल्फ, फाइंडिंग योर सेल्फ थ्रू लूजिंग योर सेल्फ, द मोर आई लूज माई सेल्फ द मोर आई फाइंड माई सेल्फ। क्यों, मुझे समझ में आ चुका था कि जानने का बहम और ये जो ईगो है, ईगो से वी क्रिएट अवर ओन आइडेंटिटी, आइडेंटिटी मीन्स फॉल्स इमेज ऑफ अवर सेल्फ। ओके सर, ये आपने आपके इनहाउस टीम मेंबर्स के लिए शुरू करी है? हाँ जी, बढ़िया है सर। इसमें सर ऐसा कोई मैं उत्सुक को जानने के लिए, आई एम इंक्विजिटिव, इसमें ऐसा कोई रहता है जैसे अलग अलग कॉलेजेस में एक साल का कोर्स रहता है, 6 महीने का कोर्स रहता है, ऐसा कोई हमारा करिकुलम है क्या सर इसमें? नहीं देखिए, कैरिकुलम तो नहीं है, लेकिन मैं आपको इसकी सफलता का बताना चाहूंगा कि बेनेट कंपनी है, उनके मतलब एक ग्लोबल सीनियर पार्टनर है जेम्स एलन, तो वो इस अनलर्निंग इनिशिएटिव से इतने ज्यादा खुश है कि इस साल उनका जो वो सीईओज के साथ जो मीटिंग करते हैं, जो कोचिंग करते हैं सीईओज की, उसमें उन्होंने जयपुर से एजेंडा लेके अनलर्निंग सबसे बड़ा एजेंडा रखा है जो 500 फॉर्च्यून कंपनी के सीईओ के साथ कर रहे हैं। ओ वाओ, बढ़िया है सर, बढ़िया। तो अभी हमने इसका कोर्स तो डिजाइन नहीं किया, लेकिन हम लोग लगे हैं कि किस तरह ना हम लोग इसका एक कोर्स डिजाइन करें या ऐसा कोई प्रोसेस डिजाइन करें जिससे हम लोगों को समझा पाए। राइट, दिस इज समथिंग फिनोमिनल सर, कभी इसके बारे में हम और डिटेल में जानना चाहेंगे सर। सो दिस इज रियली रियली वंडरफुल सर, इनिशिएटिव सर। Sir, that brings me to the next point, what I wanted to discuss with you, which is something which is very close to our heart, and I am very confident आपके भी दिल के काफी करीब है, because जब भी मैं आपके बारे में सुनता हूँ, आपके बारे में हमने पढ़ा है, काफी inspiration ली है सर आपसे, तो उसमें एक पहलू हमेशा highlight होता है, that Jaipur Rugs always works on time delivery, zero defect एंड जीरो वेस्टेजेस। तो ये सारा जो पहलू है, ऑन टाइम डिलीवरी, कॉस्ट, जीरो डिफेक्ट, विच आर वेरी वेरी कोर टू ऑपरेशनल एक्सीलेंस, राइट सर, हाउ डू यू वर्क ऑन सच कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट इनिशिएटिव सर? ये आप इंटरनली कैसे ड्राइव करते हैं सर? देखिए, जो ऑन टाइम डिलीवरी है, जीरो डिफेक्ट है, जीरो वेस्टेज है, हाँ जी, क्योंकि ये तीनों जो क्राइटेरिया है, हाँ जी, ये वीवर जो कारपेट बनाते हैं, हाँ, उन वीवर्स के लिए ये सारे क्राइटेरिया है। ओके, कि हाँ, हमारे जितने भी जो भी काम करने वाली महिलाएं हैं, हाँ, वो समझे कि ऑन टाइम डिलीवरी का क्या महत्व है, कस्टमर को ऑन टाइम डिलीवरी चाहिए, डिफेक्ट हाँ, उनमें जीरो होना चाहिए, वेस्टेज नहीं होगी तो ज्यादा कीमत नहीं बढ़ेगी कारपेट की। तो उसके लिए हमने एक इनिशिएटिव की शुरुआत की, उसको नाम दिया हमने सेल्फ मैनेजमेंट। ओके, सेल्फ मैनेजमेंट, बढ़िया है। सेल्फ मैनेजमेंट की शुरुआत होती है सेल्फ अवेयरनेस। हमारे पुराने जितने भी ब्रांच मैनेजर थे, क्वालिटी सुपरवाइजर थे, उनको हमने कन्वर्टेड देम एज द कोचेस, नॉट द मैनेजर्स। ओके, और फिर हमने हमारे जो व्यूअर्स है गांव के अंदर, उनमें 10 से 12 लोगों के एक एक ग्रुप बनाए और उनको बताया कि आप अपने खुद ही डिसीजन कीजिए। ओके, और जब वो उनमें सेल्फ अवेयरनेस आती है, तो उससे क्या है कि पीयर टू पीयर लर्निंग होती है और पीयर टू पीयर प्रेशर आता है ग्रुप में, जिससे वो तीनों क्राइटेरिया मेंटेन कर पाते हैं। ओके ओके, सो एक सेंस ऑफ सेंसिटिविटी टुवर्ड्स ऑल दीज पैरामीटर्स, ये तीनों पैरामीटर्स की तरफ आप उनको सेंसिटाइज करते हैं, एंड उसकी वजह से पीयर टू पीयर एक पॉजिटिव प्रेशर बिल्ड होता है। बिल्कुल जी, बिल्कुल, राइट, बढ़िया है।
Now that is a wonderful, wonderful thought, sir. मैं I am definitely confident कि इससे कुछ सीख हमारे ऑडियंस भी लेगी. सर that brings me to one of the very interesting thought. जब आज की डेट में इंडिया में एक स्टार्टअप कल्चर चला है और जब मैं आपसे बात करता हूँ, आपने जैसे बताया कि आपने 5000 रुपए का लोन लेके यू स्टार्टेड योर स्टार्टअप एट दैट टाइम. सर आज की डेट के जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो बडिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं या जो कुछ अपना खुद का करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, उनके लिए सर क्या एडवाइस आप देना चाहेंगे? देखिए, मेरी सबसे पहले जो एडवाइस होगी, जस्ट बी योरसेल्फ. ओके, राइट. आप जो हैं बस वो ही रहिए. इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स की वजह से ना आप अपने आप को कंपेयर मत कीजिए किसी से. राइट, ओके, बढ़िया. क्योंकि इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से आप अपने आप को कंपेयर करेंगे तो वही सारे आपके स्टार्टअप में या नौकरी में सारे डिसीजन गलत होंगे. Okay. दूसरी एडवाइस मैं देना चाहूंगा कि अपने आप को जानने के बाद गो डीपर इनटू योर कोर. आप वो ही बिजनेस कीजिए जिसमें आपकी कोर है, जो आपका पैशन है उसी को आप अपनी कोर बना के कीजिए. क्योंकि बेनिन कंपनी का कहना है कि द डीपर यू गो इनटू योर कोर यू आर मेकिंग हार्डर एंड हार्डर फॉर योर ग्लोबल कॉम्पिटिटर्स टू कॉपी यू. ओके ओके, नाइस, वेरी नाइस थॉट सर. हाँ जी. और तीसरी मेरी सलाह रहेगी कि आपका जो पैशन है उस पैशन में आप इतनी जल्दबाजी मत कीजिए कि कल ही मुझे कुछ बहुत बड़ा काम करना है, कुछ बड़ा बड़ा बनना है. ओके, क्योंकि अगर इफ यू कन्वर्ट योर पैशन इनटू द फीवर, राइट, तो फिर आप फीवर के हाथ में चले जाएंगे, पैशन आपका खो जाएगा. राइट राइट राइट. तो योर पैशन शुड बी कन्वर्टेड इनटू द कंपैशन. ओके ओके, वेरी नाइस थॉट, वेरी नाइसली पुट सर. So it is more of be yourself, work in your core passion area, and be patient with your passion. Right. Very, very nicely put, sir. It is kind of all correlated. Because aaj ki date mein situation aisa hai ki kafi sara jo bolte hain race laga hua hai, rat race jisko. Aadi, aadi, aadi. So very nice, sir. Because one of the things jo aap bol rahe hain, I am very much in line with it. रूम वॉज नॉट बिल्ट इन अ डे. सो आपको पेशेंस होना पड़ेगा, पेशेंस रखना पड़ेगा. राइट. नो दैट इज रियली रियली वंडरफुल थॉट सर. एंड ये हमने पिछले 15 मिनट में काफी सारे अलग अलग पहलू पे बात किया है. वी हैव स्पोकन ऑन ऑल डिफरेंट फैसेट्स. कभी मौका पड़ेगा तो वी वुड वॉन्ट टू गो इन टू फर्दर डिटेल्स ऑफ ईच एंड एवरी सब्जेक्ट सर, विथ योर परमिशन, वेन एवर टाइम परमिट्स. क्योंकि ये सारे ही कॉन्सेप्ट जो है ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशंस में, कॉर्पोरेट्स में काफी सारा एफर्ट लगा के उसको इंप्लीमेंट करने का कोशिश किया जाता है, भले ही फिर वो क्वालिटी कॉस्ट डिलीवरी हो, या फिर जब हम बात कर रहे हैं स्कूल ऑफ अनलर्निंग हो, या फिर यू हैव दिस कॉन्सेप्ट्स ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप. सो इट इज रियली रियली वंडरफुल सर, आपसे ये क्विक मुलाकात करके. आई एम वेरी कॉन्फिडेंट कि इससे हमारे ऑडियंस को भी काफी कुछ प्रेरणा, इंस्पिरेशन मिलेगा. सो ऑन दैट नोट सर, आई वुड वॉन्ट टू थैंक यू फॉर योर टाइम एंड सच अ वंडरफुल थॉट दैट यू हैव इंस्टिल्ड इन ऑल ऑफ अस इन दिस पास्ट फ्यू मिनट्स. थैंक यू सो मच वंस अगेन. एंड आई वुड ऑल्सो वॉन्ट टू थैंक द ऑडियंस हियर. आई एम वेरी कॉन्फिडेंट दैट दिस क्विक इंटरेक्शन विद एन के चौधरी सर हैज इंस्टिल्ड दैट source of inspiration and motivation in each one of us, and we can definitely pick up few things which we can implement in our day-to-day routine working, whether that is at professional fronts or personal fronts. So thank you so much once again. This is Akash Borse signing off from this Infinite Interview series, this episode of Infinite Interview series. Thank you so much. Thank you. Right, sir. Thank you so much, sir.